तालचेर एते दिन जो थिले केमति लागला ना भलो जगहटा ना जय जगन्नाथ सांग मान गुड मॉर्निंग शुभ सकाळ ओडिशा मान आज तो बाहरी आम खंडातार जावाई टाइम तो बाई 6टा जिते शीघ्र बाहर ट्राए करूँ से पहुँचला बेलू तो हो 10टा आसतु जीवा से कौन हो देखा फास्ट टाइम तो जाऊँ आगुरी जाइनु गाड़ी तो बाहरी सारानी एवं बसिकी जा जीवु आ पहुँचीगला मो तेल टांकी से तेल पकेबू पुणी तू बाहर आगे गले कंटिन्यू कर पैसा दे दे हमरा भिकारी हो जाऊ दीटा खंड त्रिडोल चलाने ए उठा रे उठाऊ ना पैसा नहीं सारे चलो गो आसला टाटा चलो 55 नंबर नेशनल हाईवे मुंबई कोलकाता एबे आसिक बरघाट पहुँच सारे और अल्प बाट भोक तो कला जोर से कल कौन खाईदे खाई सारापर जा खाई दिंतु ये आनी सारानी खाଇବା खाई दौ आज किसी मिललानी खाया सकाल पाउडर देख मुहर के मारी देख देख बाबा ये कह नका खाइब एटा कि गोटे बाहरी साप से तो पुना दूर संपर्क बंधु देखागला कर बहुत दिन मो सामने कहते तालचेर रही बासिंदा कौन कहले एते दिन तालचेर रहले केमति लागला मोसा आज्ञा तालचेर एते दिन जो थिले केमति लागला ना भलो जगहटा ना आमे मार्केटिंग करी जाऊ आमे हां बोलोंडा सेपटे जान डेरा कलिंगो कोइला खणी एगुड़े को सब मुझे कहीं जगमनपुर आड़ू लेबर सफल करूँ मुझे खटा कर जन को पचारि देख तुम भाषा कही पार आम मैंने 5 वर्ष से गुड़ी बंद जेन इे जाए नहीं कि सेठी कैंप बना ही थी कालिंदी एनटीपीसी लाइन जो हैला तालचेर हां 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 से माने कांटेक्ट थिले हैला सेठो लेबर काहे कि जगमनपुर से कोटा बणे कर्मकांत सायाडो लेबर मु दुटई देला खाली मुई नै दिए मोर काम आ किछि नै बा ए पिलाडे 8 बरा खाना नै लेबर केते लागि मने कह जे किछि खाइया को पाई नै जी खाली कांकोटू मुके लिखि दियम तोर एतकी लेबर आजी किनके तो एब्सेंट करबे केने कीड़े नहीं सबुदिन तो गोटे सुविधा नहीं रही थाए ना तेणु से हेतु जे प्रकार दिए चिकू पूरी बाबू गोटे पूरी खाई दी पूरी हवा ठंडा जगह वाटर आज खुलती हम बंद होनी के नहीं ये सबुदिन एटी खुला सबुदिन खुला एटा केते किलोमीटर एटू 6 किलोमीटर 6 किलोमीटर थी आउ केन लागिला पिला माने आसिक खंडाधार गेट पहुँचलु टिकेट काटलु टिकेट काटी सारा भितर को जीवु
गेट खोलिए आम भितर को जीवु तापर आकु गले कौन हो देखा आपन को आम तो गेट भितर आसलु देखो ये स्टार्ट हम खंडाधार गेट टू आसत आसतु आपण मैंने भी आसतु बुलिकी जी बढ़िया प्लेस बढ़िया अच्छी देखो झरण से देखो गेट आरंभ हाथी आसला देखिए हाथी कुकुर दौड़ी आसन देखिए गोटे हाथी बड़ हाथी अच्छी आसले देखिए हाथी अच्छी खंडाधार जलपात प्रपात अच्छी एंट्री करिए भीतर को बाकी सब हाथ रे 4-5टा गुड़ था यार 2-4टा गुड़ अछि गोटे गुड़ नाही रास्ता साइड दियो मते देखि दियंतु सब एबे आमे आसिकी पहुंची गलु खंडाधार जलपात्र पात्र नाही हाँ पोपात्र पोपा भूल गेला पुणी आसंतु जीवा भितर कौन होची देखि दबा टिकट गोटे टिकट गाड़ी टिकट अच्छी टिकट भितर ना कौन टिकट किसी दरकार ना भितर बुला एबे आमे भितर को एंट्री करबा आसंतु देखिए भितर कौन अच्छी आसंतु देखिए समस्ते कौन अच्छी कौन न अच्छी सब देखे दबा खंडाधार तो कंप्लीट पहुँची गले पहुँची जस्ट भितर को एंट्री करुचु आग को बढ़ुचु देखे देबू आपन को उड़िया लिखा है खंडाधार उल्टा देखा जाऊँ आपको सीधा खाऊ ना कही आसतु समस्ते सस्ते करिया मुना पर कालिया देखा होई बसिया कराई एटा आम एंट्री हो खंडाधार जोड़े पानी झरा नहीं बहुत से आम भितर को जीवु एंट्री हेलु देखो केते पाउच अच्छी सीढ़ी सीढ़ी कहला सीढ़ी पहाड़ तोड़ी की देखले जीवा सीढ़ी जा देखो पानी बहुत काडो प्रोग्राम में सीट लागला ए जीवा ऊपर जीवा हम पानी किन बहुत मैं गादी भी हो यार यार गादी आलो तुम तो कांटेक्ट करो आधा को दियो कांटेक्ट वाला जरा गादे अच्छी आसो तो कांटेक्ट करो ये 400 है फोटो स्टूडियो खंडाधार फोटो स्टूडियो हे भाई हमर पासपोर्ट होलो भाई देखो तो चल चले आइले काटी वाला जे लेवान बस चिड़ा ही गले आ पैसा कमला एतले बोलो गातले ए माने ना ए कोन तो एखुनी पहाड़ ऊपर चढ़ा पे पाउच अच्छी भाई कहते पचार 952 पाहच चढ़ू कि नहीं बहुत कौन हम आम अवस्था 952 पाहच चढ़ा बेसी कौन लगे कौन कहूँ 952 पाहच चढ़ा कौन कौन कहूँ चढ़िया 952 भाई आम गाड़ी जो नहीं ब्रो एप्पल वाला गाड़ी नहीं नले आया चढ़ू 952 पाहच चढ़ू धीरे धीरे केते आड़े जाई पारछु नहीं ए आम कपिलास सेकेंड कपिलास कपिलास रे पाहच चले शिव को दर्शन कर पाहच चले मात गंगा को दर्शन कर आसतु जा भाई फुल तो वीडियो कर असंभव एति बात तो विशाल ने धैंस हो साल ना आगू जावाई बड़ पाऊना मोर आप पाउछ देखी पारे
ହେଇଟା ଖଣ୍ଡା ଉଠା କାଇଁ अलरेडी आम 100 चढ़ी सारूँ आहरी अच्छी 850 आसी आसी कि राधाकृष्ण ठाकुर अच्छा ये देखो राधाकृष्ण ठाकुर अच्छा गुंफा भाई जाइए गुंफाटे से पूजा हो पूजा कर आकु जा आम बजरंगी वाली यहाँ पर अच्छा मुझे ना पूजा भाई आसंग ऊपर जा 400 500 चढ़ी चढ़ी 100 झाड़ भी निकल आहरी अच्छी 300 500 आपने आसतु देखिए दृश्य आसतु देखो दृश्य केमती कौन स्टाइल अच्छे गछपत्र आसतु आम उपरूक जाओ आप दृश्य देखी देखो पानी केमती झर झर बही आस देखिए पानी झर झर बही पड़े ताहे आम झाड़ भी निकल सारे ड्रेस भी उदा ही सारे आम आहरी अधा अच्छी बजरंगबली आम साहि पारे आउ कहीं ना गोटे गोटे कर चढ़ुच भाई तबियत बहुत खराब हो जाए बीपी हाई है आम तरफ बिस्कुट थी आम पाखे से आम भाई को देदेलु पहुँचा आलुघाट पानी से वही ना दृश्य आम देख दृश्य जल्दी जाइना आस पानी आपको पानी भी देखिए बहुत गली क्या पटी पड़ेगा गाधे मो ना लिखाई गाधे मो ना डेगा भाई मन में देखी पारे केते ऊपर पानी पड़ू झरणा देखो केते ऊपर झरणा आमर बही जाऊँ खर खर हो बहुत समझ तेरे बाहर चल ये देखिए देवी आपको पानी এইটা বলতে আসলে पानी दृश्य आपने आसिकिना यार पानी
କେମିତି ଲାଗିଲା ଗାଧୋଇ ସାରିଲା ପରେ କହିବୁ ଆଉ ଚାଲି ହେବନି ହଁ ଶିବୁ ଚାଲି ଚାଲି ମୋ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ଘଷି ଚାଲିଲାନି ଚାଲି ହେବନି ଏଇଟା ତ ଗୋଟେ ଚାଲ ଭିଡ଼ିବା ଏବେ ଆମେ ସିଡ଼ିରେ ଓହ୍ଲଉଛୁ ଓହ୍ଲେଇକି ବାହାରିଲୁ ଯିବା ପାଇଁ ଦେଖନ୍ତୁ ଭାଇ ଖବର ଦେଲାନି ଆମେ ଖାଉଛୁ ସକାଳୁ ଯାହା ଖାଇଲି ବାନ୍ତି କରିଦେଇଛି ଖାଇ ଭଲ ଲାଗୁଛି ଟେଷ୍ଟ